अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज जी इंतहाई ब्रेकिंग न्यूज़ है। इस वक्त जो है दरिया सतलुज की क्या सूरत हाल बन चुकी है, आप लोगों के साथ शेयर करेंगे तमाम डाटा, तमाम दरियाओं का क्या सूरत हाल है मुकम्मल प्रूफ के साथ। जिन लोगों ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे छोटी सी गुजारिश है हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई वीडियोज़ आप लोगों को बआसानी मिलती रहें। तो इस वक्त गंडा सिंह के मकाम पर पानी 1,57,537 क्यूसेक क्रॉस कर चुका है और मज़ीद पानी बढ़ रहा है और ये हाई लेवल फ्लड है। और सुलेमान की पर 1,01,81 क्यूसेक पानी की आमद है। 93,522 क्यूसेक पानी अखराज हो रहा है। इस्लाम पर 43,973 क्यूसेक पानी की आमद है। 42,323 क्यूसेक पानी अखराज हो रहा है। देख सकते हैं व्यूवर, दरिया सतलुज में इस वक्त तबाही मचाने वाला रेला आ रहा है। और मज़ीद आपको बताता चलूँ, हरीके के मकाम पर जो है इस वक्त 2 लाख का रेला जो है पाकिस्तान की तरफ आ रहा है, गंडा सिंह की तरफ आ रहा है और गंडा सिंह पर इस वक्त तबाही मची हुई है। और सुलेमान की तरफ भी बहुत बड़ी तबाही है और जो है काफ़ी सारे इलाके ज़ेर आब आ चुके हैं। तो इस वक्त मंगला डैम की बात की जाए तो वहाँ पर 25,000 क्यूसेक पानी की आमद है और 8,000 अखराज हो रहा है दरिया झेलम से। तो दरिया झेलम में रसूल के मकाम पर 10,541 क्यूसेक पानी की आमद है और 5,341 क्यूसेक पानी अखराज हो रहा है। और दरिया चनाब की बात की जाए, हेड मराला पर 1,14,178 क्यूसेक पानी की आमद है, जो सुबह 1,62,000 थी। तो इसमें कमी आई है। तो 96,028 क्यूसेक पानी अखराज हो रहा है। यहाँ पर सूरत हाल नॉर्मल हो चुकी है। तो सुबह तक यहाँ पर सैलाब था, अब जो है सूरत हाल नॉर्मल हो चुकी है। दरिया चनाब में खानकी के मकाम पर 1,22,399 क्यूसेक पानी की आमद है और 1,15,021 क्यूसेक अखराज हो रहा है। यहाँ पर निचले दर्जे का सैलाब है। कादराबाद के मकाम पर अगर बात की जाए तो 1,20,854 क्यूसेक पानी की आमद है और 1,03,854 क्यूसेक पानी अखराज हो रहा है और यहाँ पर निचले दर्जे का सैलाब है। और तरीमू की बात की जाए तो 44,413 क्यूसेक पानी की आमद है और 33,213 क्यूसेक पानी अखराज हो रहा है। और पानीनद बैराज की बात की जाए तो यहाँ पर जो है पानी 1,06,832 क्यूसेक पानी की आमद है और इसमें इजाफ़ा भी हो रहा है और 92,342 क्यूसेक पानी अखराज हो रहा है। यहाँ पर सूरत हाल नॉर्मल है। चनियोट के मकाम पर 16,783 क्यूसेक पानी आमद है और अखराज भी 16,783 क्यूसेक है। तो इस वक्त जो है दरिया रावी में जो है बड़ा सैलाब आ रहा है। 75,384 क्यूसेक पानी की आमद है जसर के मकाम पर और यहाँ पर जो है दरमियाने दर्जे का सैलाब है और पानी मज़ीद बढ़ रहा है। तो सिदनाई की अपना शादरा की बात की जाए तो 29,317 क्यूसेक पानी की आमद है और अखराज भी 29,317 क्यूसेक है। यहाँ पर जो है सूरत हाल नॉर्मल है। जसड़ के मकाम पर जो है इस वक्त दरमियाने दर्जे का सैलाब है और पानी जो है आगे शादरा की तरफ बढ़ रहा है। और ब्लॉकी की बात की जाए तो ब्लॉकी पर जो है 45,475 क्यूसेक पानी की आमद है और 20,325 क्यूसेक पानी अखराज हो रहा है। यहाँ पर भी सूरत हाल नॉर्मल है। तो बात की जाए जी सिदनाई की, तो सिदनाई पर जो है 29,257 क्यूसेक पानी की आमद है और अखराज जो है 13,907 क्यूसेक है। अच्छा जी, गंडा सिंह अब आपके सामने है। स्क्रीन पर जो है आप देख सकते हैं डाटा जो बता रहा है। डाटा के मुताबिक 1,57,537 क्यूसेक पानी की आमद है और इजाफ़ा भी हो रहा है। यहाँ पर हाई लेवल फ्लड है और जो इलाके हैं ना डूबे जा रहे हैं। मतलब दरिया के जो करीबी इलाके हैं, दरिया तेज़ी से उन इलाकों में दाखिल हो रहा है और नुकसानात हो रहे हैं। तो सुलेमान की तरफ भी यही सूरत हाल है क्योंकि 1 लाख क्यूसेक पानी क्रॉस कर चुका है और यहाँ पर इस वक्त जो है दरमियाने दर्जे का सैलाब है और आइंदा चंद घंटों में जो है यहाँ पर जो है हाई फ्लड पहुँच सकता है और ऊंचे दर्जे का सैलाब होगा। और हेड इस्लाम की बात की जाए तो अभी यहाँ पर सूरत हाल नॉर्मल है। सुलेमान की से जो पानी जिस तरह बढ़ रहा है ना 50,000 से 60,000 70,000, इसी तरह अब जो है 1 लाख क्रॉस कर चुका है। तो इसी तरह हेड इस्लाम पर भी अब पानी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा।
تو ویور اس وقت جو ہے دریائے سندھ کی بات کی جائے تو دریائے سندھ میں بھی صورتحال کچھ اسی طرح ہے۔ تربیلا کے آج سپیل ویز دوبارہ کھولنے کا امکان تھا اور خبر دی گئی تھی کہ دوبارہ سپیل ویز کھولے جائیں گے۔ اور بات اگر آپ کو بتائیں تو اس وقت جو ہے اپنا دریائے ستلج کی، تو ستلج کے جو اپر کیچمنٹ ایریا ہیں وہاں پر بھی شدید بارشیں ہو رہی ہیں، اور اس وقت جو ہے جو دریائے بیاس ہے، بیاس ندی ہے، اس میں شدید طغیانی ہے، تو پانی جو ہے ہری کے بیراج پر جو ہے مسلسل بڑھ رہا ہے، اور پانی جو ہے تقریباً یہ دیکھ لیں آج میں گنڈا سنگھ پر پانی صبح کے وقت 1,11,000 کیوسک تھا، تو آپ خود اندازہ لگا لیں 1,11,000 سے 1,57,000 کیوسک تک پانی پہنچ چکا ہے۔ مطلب کہ ایک دن میں جو ہے 46,000 کیوسک صبح سے شام تک جو ہے پانی بڑھا ہے پاکستان کے اندر، اور ہریکے کے مقام پر اس سے بھی زیادہ پانی بڑھا ہے، اور جو انڈین پنجاب ہے وہاں پر جو ہے پانی نے کافی تباہی مچائی ہوئی ہے، اور جو علاقے ہیں زیر آب آ رہے ہیں، فصلیں زیر آب آ رہی ہیں، اور پانی جو ہے تیزی سے علاقوں میں داخل ہو رہا ہے۔ تو یہی صورتحال پاکستان میں ہے، جگہ جگہ بند ٹوٹے ہوئے ہیں، سیلاب کی صورتحال بنی ہوئی ہے، اور جو پانی کا ریلا مزید بڑھتا ہے تو مشکلات مزید بڑھ جاتی ہیں۔ تو گزارش یہ ہے کہ جو دریا کے تقریباً ایریاز قریب لگتے ہیں تو ان سے یہی گزارش ہے کہ اگر دریا کے ایریا میں بیٹھے ہوئے ہیں یا دریا وہاں سے پہلے گزرا ہے تو وہ علاقے خالی کر دیں، کیونکہ آنے والے چند دنوں میں جو ہے پانی ایک دم سے بڑھے گا تو آپ کو جو ہے پھر موقع نہیں ملے گا۔ اس وقت گنڈا سنگھ کی اگر بات کروں تو گنڈا سنگھ کے مقام پر جو ہیں اس وقت بستیاں جو ہیں وہ پانی میں تیر رہی ہیں، تو آپ کے ساتھ اللہ نہ کرے اس طرح کا کوئی واقعہ بنے تو آپ جو ہے اپنا سامان جو ہے محفوظ مقامات کی طرف شفٹ کر دیں، اور بچوں کو بھی اپنا جو ہے شفٹ کریں تاکہ جو ہے مشکلات سے بچا جا سکے۔ تو ویور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔